आदाब जी अच्छा थोड़े नाल होर बहुत सोनी कहानी लालची कुत्ता साझी करा कहानी भावे निकी जी है पर इससे अर्थ बहुत व्डे ने है ना तो चलो आप शुरू कर दें लालची कुत्ता एक तफा का जिक्र है कि एक कुत्ते को कसाब की दुकान से गोश्त का एक बड़ा टुकड़ा मिल गया वो इस टुकड़े को मुंह में दबाए शहर से बाहर की तरफ जा रहा था ताकि आराम से बैठ के या आराम से ही कोई जगह मिल जाए तो वो बैठ के मज़े से खाए चलते हुए उसका गुजर एक नदी पर हुआ जिसके साफ सफाक पानी में कुत्ते ने अपना अक्स देखा या उसको अपना अक्स दिखाई दिया कुत्ता सोचने लगा कि एक और कुत्ता गोश्त का टुकड़ा मुँह में दबाए हुए है को ये समझ में ना आया कि वो अपना ही अक्स पानी में देख रहा है लालच में उसके में उसके पानी भर गया। उसने इरादा किया कि जिस तरह हो सके वो दूसरे कुत्ते से गोश्त का टुकड़ा छीन लिए या वो छीन लिया जाए जो ही कुत्ता अक्स की तरफ देख के भोंकने लगा गोश्त का टुकड़ा उसके मुंह से निकलकर पानी में गिर पड़ा और पानी में डूब गया लालची कुत्ता अपना मुंह सा लेकर देखता रह गया सो इस सो की नतीजा निकलता अपू कि लालच बुरी बला है इस करके अपने जिंदगी दे कदे लालच नहीं करना चाहिए था। ਜੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੈ ਉਸਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਲਾਲਚ ਹੋਰ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਬੁਰੀ ਬਲਾਏ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਸੋ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸੁਣਨ ਤੇ ਸਮਝਣ ਦੇ ਲਈ